किसी को ख्यालों में बसाना सही है क्या, अगर बाहों में कोई और हो, और जो बाहों में है वो सही नहीं तो जो ख्यालों में है वो गलत कैसे। अगर आपका दिल किसी को बार बार पुकारे जिसे पुकारना नापाक हो, क्या ये गलत होगा कि वो सामने आ जाए तो उसे अनदेखा करना ना, और वो सामने है तो क्यों है, क्या उसे पल भर के लिए देख लेना भी सही नहीं। अगर चोरी करने की सजा मिलती है तो दिल दुखाने की सजा भी तो मिलनी चाहिए।